हाँ यार तला आजा यार, चलते हैं अपन यार, जल्दी देर हो रही है। कहाँ लेके जा रहे हो ये आटे की चक्की वगैरह में, मिलों में? यार मील में नहीं आए हम लोग, तो आए HMY कैटल फार्म पे। ये देखो यार, यार सीन ऐसा है ना कि सुबह सुबह का टाइम है और जो है वो HMY पे आ गए। बाकी ये कि आज आप लोगों को जो है वो शौक कराते हैं HMY कैटल फार्म से। माशाल्लाह यार, बछड़ा चेक करो भाई, माशाल्लाह मेल का बछड़ा, और क्या ज़बरदस्त भाई, माशाल्लाह आउट क्लास ब्यूटी भाई। ये चेक करो भाई बछड़ा, ओए होए होए, क्या बात है भाई। चलें भाई, ये है कि माल थोड़ा बहुत साफ साफ हो जाए, फिर ये है कि आप लोगों को जो है ना माल बाहर निकलवा के दिखाता हूँ। माशाल्लाह भाई माशाल्लाह, आप लोगों ने निकलवा लिया भाई पहले नंबर पे काला अपलक बछड़ा, और काला अपलक भी ऐसा कि भाई इंशाल्लाह हर दिल को भाए। ले आओ भाई, ले आओ बछड़ा, ले आओ इस साइड पे। हाँ माशाल्लाह भाई माशाल्लाह, ये चेक करे भाई माशाल्लाह, शौकीनो बछड़ा चेक करे भाई, अल्लाह पाक नजरे बच से बजाए। ओए होए होए, क्या बात है भाई, क्या बात है, शौक करा दिया भाई। ये चेक करो भाई, बछड़ा चेक करो माशाल्लाह, अल्लाह पाक नजरे बच से बजाए। बस खड़ा कर दो एक जगह, खड़ा कर दो, बस खड़ा कर दो एक जगह। ये चेक करें भाई शौकीनो, माशाल्लाह माशाल्लाह, हुसन हुसन चेक करें, और लड़ने लग गया है भाई ये। ओए ओए ओए, बछड़ा भाई मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ वाइड एंगल पे, और वाइड एंगल पे आप लोगों को पता नहीं समझ में आ रहा हो या ना आ रहा हो। माशाल्लाह भाई घीश ही चल रहा है, सीना वीना फुल उतार रहा है भाई माशाल्लाह, अल्लाह पाक नजरे बच से बचाए। ये चेक करें भाई शौकीनो, खूबसूरत माशाल्लाह, जबरदस्त भाई जबरदस्त। यार शौकीनों आप लोगों ने निकलवा लिया भाई माशाल्लाह से गुलाबी बछड़ा, और गुलाबी भी ऐसा कि भाई माशाल्लाह खड़क चेक करें। पहले मैं आप लोगों को जो है इसकी एक मरतबा खड़क और इसका स्टांस चेक करा देता हूँ, फिर जो है आप लोगों को बाकी बातें बाद में करेंगे। माशाल्लाह चेक करें भाई, खड़क कितनी कड़क, ढीला छोड़ो, गर्दन ऊपर करो उसकी, गर्दन ऊपर करो, बस छोड़ दो, ढीली छोड़ दो गर्दन। ये चेक करें भाई माशाल्लाह, पहले मैं आप लोगों को जो है वो फुल दिखा देता हूँ बछड़ा, पीछे से आगे से कमर से माशाल्लाह हर जगह से। ये चेक करें भाई माशाल्लाह, बछड़े की बैक चेक करें, अल्लाह पाक नजरे बच से बचाए। ये कमर चेक करें माशाल्लाह, ये देखें भाई माशाल्लाह कितनी चौड़ी कमर है, अल्लाह पाक नजरे बच से बचाए भाई माशाल्लाह। लेकर जाओ जरा, भगाते हुए लेकर जाओ उसको। ये चेक करें भाई, ये देखें भाई, ये देखें माशाल्लाह माशाल्लाह, फुल एक्टिव भाई, घी चल रहा है बछड़ों को, गर्दन छर्दन फुल वीआईपी बना रहे हैं। और आप लोगों को जो है हड़ाउड़ी वाला शौक दिखा रहा हूँ भाई, हड़ाउड़ी वाला व्लॉग बना के दिखा रहा हूँ माशाल्लाह, अल्लाह पाक नजरे बच से बचाए भाई। क्या बात है, लेकर जाओ भाई, दूसरा लेकर आओ, दूसरा गुलाबी बछड़ा लेकर आओ, लेकर जाओ। चेक करें भाई शौकीनों माशाल्लाह, अल्लाह पाक नजरे बच से बचाए, दूसरा गुलाबी बछड़ा, जरा मुंह इधर करो उसका। ये भाई माशाल्लाह माशाल्लाह, फेस ब्यूटी चेक करे भाई माशाल्लाह, कितनी प्यारी ब्यूटी है भाई। सलामी भी इसकी बड़ी जबरदस्त है भाई माशाल्लाह, लेके जाओ जरा इसको। भगाओ जरा, भगाओ उसको, भगाओ। ये चेक करें भाई, एक्टिवनेस चेक करें भाई, एक्टिवनेस एक्टिवनेस। लेकर आओ, लेकर आओ जरा, लेकर आओ, चला जरा साइड पे, चला जरा साइड पे। ये देखें भाई, ये देखें माशाल्लाह, फुल एक्टिव बच्चा भाई, फुल एक्टिव बच्चा माशाल्लाह, अपनी जगह पे जाने के लिए बार बार जा रहा है, मगर माशाल्लाह जो चीज़ है ना आउट क्लास भाई माशाल्लाह, ऐसा हसीन बछड़ा कि जबरदस्त। मुंह इधर करो। ये चेक करें भाई, कजली आंखें, कजले कान माशाल्लाह, काली नाक, क्या हसीन माशाल्लाह भाई चेहरा बछड़े का, अल्लाह पाक नजरे बच से बचाए। लेकर जाओ जरा इसको, भगाते हुए पहले एक जरा राउंड लगाओ उसका, वीआईपी सा, ऐसे नहीं मजेदार, जरा वीआईपी। अबे तू ही पकड़ना, लंगड़े को कान चाहिए, तुम पकड़ो उसको, पकड़ो। ये देखें भाई, ये देखें माशाल्लाह, ये देखें टोर चेक करें भाई, लेकर जाओ बस, लेकर जाओ, लेकर जाओ। ये चेक करें भाई माशाल्लाह, अल्लाह पाक नजरे बच से बचाए भाई, टाइगर ब्रांड का बछड़ा निकलवा दिया आप लोगों के लिए भाई माशाल्लाह। जो कहते हैं कि भाई जीएम भाई टाइगर ब्रांड चाहिए, और टाइगर ब्रांड भी भाई माशाल्लाह ऐसा कि चेक करो भाई, चेक करो, अल्लाह पाक नजरे बच से बचाए। हड़ा उड़ी भाई, हड़ा उड़ी, हर माल में हड़ा उड़ी है भाई HMY के, हर माल एक्टिव, और ऐसा एक्टिव हो रहा है कि बस क्या बताएं आप लोगों को। लेके जाओ जरा, लेके जा, लेके जा, लेके जा। ये देखो भाई, ये चेक करें भाई माशाल्लाह, चल चेक करो, अल्लाह पाक नजरे बच से बचाए। ओई ये चलाई भाई बचली लाद भाई, जरा दूर रहना से।
माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह पाक नजरे बद से बचाए भाई। ओए होए होए, एक्टिवनेस भाई, एक्टिवनेस, फुली एक्टिव और थोड़ा सा भाई खतरनाक भी है। माशाल्लाह भाई माशाल्लाह, खूबसूरत तरीन। जरा इसको एक जगह खड़ा करो, उसको इधर आगे ले आओ, आगे ले आओ, आगे ले आओ, आगे ले आओ, बस रोक दो उसको, एक जगह रोक दो। माशाल्लाह भाई, टाइगर प्रिंट देख लें इसका आप लोग। और ज़रा मैं आप लोगों को उसकी गर्दन दिखाऊं करीब से, तो ये चेक करें भाई गर्दन माशाल्लाह। और इसकी जो है आपको मैं कमर भी दिखाना चाहूँगा, कमर भी चेक करें भाई माशाल्लाह। ये बैक चेक करें। अच्छा, थोड़ी सी लाज चलाता है तो जो है ना वो थोड़ा बच के रहना पड़ेगा। ये कमर है भाई माशाल्लाह, जैसे जा रहा हूँ तो हिल रहा है। चलो लेके जाओ, ज़रा इसको लेके जाओ, दूसरा लेके आओ, ले जाओ। माशाल्लाह भाई माशाल्लाह, चोलिस्तानी लवर्स के लिए भाई चोलिस्तानी बछड़ा निकलवा दिया आप लोगों के लिए माशाल्लाह। ये चेक करो भाई, ओए होए भाई, फुल धुआं मट्टी कर दिया है पूरा माहौल इसने। चोलिस्तानी भाई, डब्बा ब्यूटी माशाल्लाह। चक्कर लगाओ, लेके जाओ उसको। ये चेक करो भाई माशाल्लाह, बैक चेक करो भाई, हर माल जो है ऐसा हो रहा है। ओए होए होए माशाल्लाह, एक्टिवनेस, फुली लोडेड एक्टिवनेस माशाल्लाह, एक्टिवनेस ओवरलोडेड। ओए होए भाई, ये माशाल्लाह यार, चेक करो, अल्लाह पाक नजरे बच्चे बचाए यार, क्या एक्टिवनेस बछड़ों में। अच्छा, ये मैं आप लोगों को बताऊं जरा, HMY कैटल फार्म की जर्नी जो है वो एक छत से शुरू हुई थी, और छत की वीडियोस भी इंशाल्लाह यहाँ पे लग रही होंगी, चल रही होंगी। छत से जो है यहाँ की जर्नी शुरू हुई, और अल्लाह पाक ने जो है छत से लेकर माशाल्लाह आज अपना फार्म दिया, और जो है वो पालने की सलाहियत दी माशाल्लाह। तो इंशाल्लाह जो है ना आप लोगों को मैं बिफोर आफ्टर भी दिखाऊंगा कुछ माल का, थोड़े टाइम में। सर्दियाँ गुजर हैं, फिर इंशाल्लाह जो है आप लोगों को बिफोर आफ्टर भी दिखाएंगे माल का, और इंशाल्लाह जो है फिर आप लोगों को दिखाएंगे कि जो है माल पालते किस तरह है, और माल को जो है वो माल की पलत होती क्या है माशाल्लाह। ये चेक करें भाई बछड़ा, फुट चेक करें बछड़े की, ये कमर चेक करें भाई माशाल्लाह, बहुत चौड़ी कमर है, अल्लाह पाक नजरे बद से बचाए। ऐसा है ना कि बकरे वगैरह भी हैं भाई माशाल्लाह, टेडी बकरों की जो है अपनी काफ़ी बड़ी ब्रीडिंग का सेटअप है भाई माशाल्लाह HMY कैटल फार्म पे, HMY कैटल एंड गोट फार्म भाई। पलाई सर्विस भी अवेलेबल है, जो कोई पलाई करवाना चाहता है तो पलाई भी कर सकता है। बाकी जितने ही बछड़े दिखाएं सब अवेलेबल फॉर सेल हैं, तो जिस भाई को चाहिए हो माशाल्लाह, अवेश भाई का नंबर चल रहा होगा, अवेश भाई से कांटेक्ट कर सकता है। और प्रमोशन के लिए 0312025844 ये हमारा कांटेक्ट नंबर है, इस पर आप लोग प्रमोशन के लिए भी हमें कॉल कर सकते हैं। लेके जाए जरा बकरों का सेटअप दिखाते हैं अब माशाल्लाह, लेके जाओ जरा, ये चेक करो भाई, छोड़ दो माशाल्लाह भाई माशाल्लाह। चेक करें भाई, 5 बच्चे भाई, बिल्कुल न्यू बॉर्न बच्चे, और अल्लाह पाक नजरे बच्चे बचाए, बिल्कुल एक बालिश के बच्चे भाई, क्या बात है। चेक करें भाई, मिल्क फीडिंग, मदर फीडिंग माशाल्लाह, अल्लाह पाक नजरे बच्चे बचाए। गुलाबी बच्चे भाई माशाल्लाह पैदा हो गए यहाँ पे, और क्या बात है भाई, हसीन माशाल्लाह। चेक करें भाई, गुलाबी बकरियों का मैंने आप लोगों को कहा था, गुलाबी टेडी भाई बकरियों का माशाल्लाह यहाँ पे अपना ब्रीडिंग सेटअप है बहुत बड़ा, अल्लाह पाक नजरे बद से बचाए। बाकी गुलाबी बकरियाँ भी मैं आप लोगों को निकलवा के दिखाता हूँ टेडी में, सही है, ब्रीडर भी हैं, टेडी बकरियाँ भी हैं, और जो है अपनी कुर्बानी के बकरे भी हैं। इंशाल्लाह आप लोगों को जो है बकरों के भी क्लोजअप शॉट्स वगैरह दिखाऊंगा, तो माशाल्लाह भाई ब्लॉग को एंड तक देखिएगा। ये चेक करें माशाल्लाह, दोनों गुलाबी